उधर अगली बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। जहरीली कोडीन कफ सिरप का मामला, मास्टरमाइंड शुभम का पिता गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस ने भोला प्रसाद को गिरफ्तार कर लिया। सोनभद्र पुलिस ने कोलकाता एयरपोर्ट से पकड़ा। भोला थाईलैंड भागने की फिराक में था। सोनभद्र पुलिस ने कोलकाता एयरपोर्ट से पकड़ा। भोला थाईलैंड भागने की फिराक में था। जहरीले कोडीन कफ सिरप का यह मामला है। मास्टरमाइंड शुभम का पिता गिरफ्तार कर लिया गया है। सोनभद्र पुलिस को टिप ऑफ कहां से मिला, सोनभद्र पुलिस कैसे समय पर पहुंची, ये भी पुलिस की कार्यप्रणाली को बेहतर तरीके से परिभाषित करता है कि उन्होंने इस शख्स के देश छोड़कर भागने से पहले ही उसे अपनी गिरफ्त में ले लिया। मास्टरमाइंड शुभम का पिता भोला प्रसाद गिरफ्तार कर लिया गया। वो थाईलैंड भागने की फिराक में था। जहरीले कोडीन कफ सिरप का मामला, सोनभद्र पुलिस, उत्तर प्रदेश के सोनभद्र की पुलिस ने कोलकाता एयरपोर्ट से उसे पकड़ा, दमदम से उसे पकड़ा। अंशुमन पांडे फोन लाइन पर मेरे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। अंशुमन, जरा विस्तार से बताएं कब पकड़ा गया भोला को, किस फ्लाइट से वो भागने की कोशिश में था? आवाज आ रही है शुमर आपको? आ रही है। अंशुमन, जरा विस्तार से सारी जानकारी दें। जी बिल्कुल, बता दें कि दरअसल कफ सिरप तस्करी का मामला चल रहा था और इस मामले को देखते हुए जब ड्रग विभाग के तरफ से पूरे मामले में जांच की गई तो पाया गया कि ये कफ सिरप जो है झारखंड और मध्य प्रदेश के लिए सोनभद्र के रास्ते ले जाया जा रहा है और इसका मास्टरमाइंड भोला प्रसाद है। और यह भोला प्रसाद विदेश भागने के फिराक में था और आज जो है एसआईटी पुलिस और साथ में और अन्य टीमों के द्वारा इस मामले की जांच की जा रही थी और जांच के दौरान यह आरोपी गिरफ्तार हुआ है। और इसके साथ ही दरअसल सोनभद्र में 18/10 को इस मामले में मुकदमा दर्ज किया गया था। और ठीक है, तो उसी जांच सिलसिले में इस शख्स को पकड़ा गया। बहुत शुक्रिया अंशुमन पांडे मेरे साथ जुड़ने के लिए। इस जानकारी के साथ आपका एक छोटा सा ब्रेक, जल्द हाजिर होते हैं।